ये कपड़ा कितना गंदा है, अब इसको हम धोएंगे। इसमें डाल देंगे इसको। इसमें डाल देने से और घुमाने से कपड़े बहुत अच्छे निकलते हैं। इसके 3 फायदे हैं। पहले मुझे व्यायाम होता है, एक्सरसाइज होती है, दूसरे कपड़े निकलते हैं और इलेक्ट्रिसिटी की बचत होती है। आप देखेंगे हम कपड़े कैसे निकलते हैं। इसलिए हाथ लगे निकाल लगे हळद बरं बस कर। अब निकल। ये कपड़ा कितना